हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चाय की एक ऐसी रेसिपी कि चाय में बस मिला लें एक इंग्रेडिएंट और आपकी चाय इतनी असरदार हो जाएगी कि किसी भी तरह की सर्दी, खांसी या जुकाम हो रखा हो तो वो खत्म हो जाएगा। और अगर आप इसे रेगुलर पीते हैं सर्दियों में तो आपको किसी भी तरह की खांसी, जुकाम या बुखार होने नहीं देगा। तो चलिए देख लेते हैं। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियोज़ पसंद आए तो उन्हें लाइक शेयर कर दें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए चलते हैं। वेलकम टू इंडियन होम एंड रेसिपीज विद नीना। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चाय की बेहद असरदार रेसिपी। तो इसके लिए मैंने पैन ले लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ 1 कप पानी, क्योंकि मैं 1 कप चाय बनाने जा रही हूँ। तो ये 1 कप पानी ले लिया है। फ्लेम ऑन कर दी है। ये ले लिया है पीसीस, कटे हुए पीसीस में अदरक। अगर आप अदरक को कद्दूकस करके डालना चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं। 4 से 5 तुलसी के पत्ते, ये ब्लैक पेपर, काली मिर्च और साथ में हरी इलायची और मुलट्ठी को हल्का सा कूट लिया है। अब इसे उबलने देना है। उबाला जैसे ही आ जाए तो उसके बाद इसमें डाल रही हूँ चाय की पत्ती 1 टीस्पून है और चीनी 2 टीस्पून। और ये है मेन इंग्रेडिएंट, ये है मुनक्का। ये बर्फीले इलाकों में ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है सर्दी से बचने के लिए, लेकिन जब भी सर्दी का मौसम हो तो इसे हम चाय में इस्तेमाल कर सकते हैं। 2 से 3 पीस। ये बेहद असरदार होता है, पुरानी से पुरानी खांसी या जुकाम को ख़त्म कर देता है ये। और अगर आप सर्दियों में इसे लेते हैं तो आपको किसी भी तरह की खांसी या जुकाम होने नहीं देता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल इंग्रेडिएंट है। आप इसे चाय में, सर्दियों में बनने वाली चाय में ज़रूर इस्तेमाल करें। ये आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप पर आसानी से मिल जाता है। और जैसे अंगूर होते हैं, किशमिश बनती है अंगूर की, तो ये काले वाले अंगूर होते हैं, बड़े मोटे काले वाले अंगूर, जिससे कि ये मुनक्का बनता है। तो ये बेहद असरदार होता है फ्रेंड्स। अब मैं 3 से 4 उबाले आ चुके हैं, इसमें आधा कप दूध मिला दिया है। अब इसको इतना उबालना है कि ये जो हम 1 कप पानी लिया था और आधा कप दूध लिया था, लेकिन इसको उबाल करके हमें इतना कम कर देना है कि इसका सिर्फ फिर से 1 ही कप बन जाए। तो इतने लेवल तक इसे उबालना है। तो 2 से 3 बार जब उबाले आ जाएं तो फ्लेम को बिल्कुल लो करके इसे 1 से 2 मिनट तक के लिए फिर से लो फ्लेम पर उबलने देना है। तो इस तरीके से हमारी जो चाय है वो बनके तैयार हो चुकी है। अब इसे मैं छन्नी में छान लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये 1.5 कप था, यानी 1 कप पानी और आधा कप दूध, लेकिन यहाँ पर सिर्फ 1 ही कप चाय बनी है। और ये जो मुनक्का है इसको फेंकना नहीं है, पहले इसे चबा करके खा लेना है, उसके बाद चाय को पीना है। तो इस तरीके से ये बेहद असरदार होता है। आप इस्तेमाल करें सर्दियों में बनने वाली चाय में। बस 2 से 3 पीसेस ही डालें अगर 1 कप चाय बना रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि और भी इस तरीके से इस चाय की रेसिपी को बना सके, या जो कि खांसी या जुकाम से परेशान है काफ़ी टाइम से, तो वो भी इस इंग्रेडिएंट का यूज़ करके खांसी जुकाम से उनको काफ़ी हद तक राहत मिलेगी। पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।